إلهنا ما أعد لك مليك كل من ملك لبيك قد لبيت لك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك ما خاب عبد سألك أنت له حيث سلك لولاك يا ربي هلاك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الأطيبين الأطهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعلم أن أول عبادة الله المعرفة به فهو الأول قبل كل شيء لا شيء قبله والفرد فلا ثاني له والباقي لا إلى غاية فاطر السماوات والأرض وما فيهما وما بينهما من شيء وهو اللطيف الخبير وهو على كل شيء قدير ثم الإيمان بي والإقرار بأن الله تعالى رسلني إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ثم حب أهل بيتي الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. حضرت أبو ذر کے نام پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ وصیت جو پیش کی جا رہی ہے آپ کی خدمت میں، اس وصیت میں آپ کے سامنے عرض کیا گیا کہ پہلی وصیت جو رسول اللہ فرما رہے ہیں وہ بندگی کی وصیت ہے، اور کیفیت یعنی بندگی کا طریقہ کیا ہے، کیفیت بندگی کیا ہے، بندگی کی کیفیت کیا ہونا چاہیے. فقط بندگی کر لینا، عبادت کر لینا فقط ہنر نہیں ہے، لیکن ہنر یہ ہے کہ عبادت کس کیفیت کے ساتھ انجام دی جاتی ہے اور عبادت کی کوالٹی کیا ہے. لہذا پہلی چیز جو رسول اللہ نے بیان فرمائی وہ یہ مرحلہ تھا، اگر آپ کو یاد ہوگا تو شاید دو سال پہلے یہاں پر توحید کے سلسلے میں جو گفتگو ہوئی تھی عشرے میں، وہاں پہ عرض کیا تھا کہ دینداری کے لیے جو مرحلے ہیں ان مرحلوں کی رعایت کرنا بہت ضروری ہے. ایک مثال کے ذریعے سے، شاید وہ مثال آپ کے ذہنوں میں ہے اور یہاں اس گفتگو سے اس مثال کی طرف ذہن پھر جاتا ہے کہ دین کہاں سے انسان شروع کرے، دین کا آغاز کہاں سے کرے، دین داری کہاں سے شروع کرے اور کس چیز کو دین میں سب سے زیادہ اہمیت دے. مثال جو دی گئی تھی وہ یہ کہ مثلا آپ اگر ایک بلڈنگ بنانا چاہتے ہیں تو بلڈنگ میں پہلے اس کی بنیاد رکھنے کی فکر کرتے ہیں، پہلے اس کے پلرز مضبوط کرتے ہیں. اگر کوئی انسان آئے اور بنیاد کی فکر نہیں کرے، بنیاد اور بلڈنگوں میں جو مضبوط
मटेरियल्स हैं उनको मज़बूत मटेरियल फराहम नहीं करे, बल्कि इब्तिदा में क्या करे, वो आकर पर्दों का इंतज़ाम करना शुरू कर दे और डेकोरेशन के सामान ख़रीदना शुरू कर दे, सोफ़े ख़रीदना शुरू कर दे। ये सब भी बिल्डिंग की ज़रूरत है, घर बनने के बाद ये सब की ज़रूरत है। पहले जो काम करना है वो बिल्डिंग की बुनियादों को मज़बूत करना। तौहीद के सिलसिले में गुफ्तगू हुई थी, तौहीद ख़ुद बिल्डिंग, इस्लामी बिल्डिंग जो इंसान की बनती है उसका आगाज़ तौहीद से होता है, जो यहाँ पर भी वही तौहीदी मरहला बयान कर रहे हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये नहीं कि इंसान शुरू करे हत्ता दीनदारी का आगाज़ नमाज रोज़े से भी नहीं है। ये हमारी मजबूरी हुआ करती है कि इब्तदाई तौर पर नमाज रोज़े की बात होती है, उसमें कोई हरज नहीं है, लेकिन वो अपने बच्चों को अपने घर वालों को नमाज रोज़े की कुछ अहकाम सिखा के इंसान मुतमईन नहीं हो जाए कि दीन सिखा दिया। नहीं, ये दीन के बाद के मरहले हैं, ये दीन का डेकोरेशन है मसलन, ये दीन की बुनियाद नहीं है। दीन की बुनियादें ये हैं कि दीन में मारिफत का क्या मकाम है, तौहीद क्या है। लिहाजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जनाब अबू ज़र को ज़िंदगी का सलीका सिखा रहे हैं किस तरह ज़िंदगी जीना है, तो पहली चीज़ जिस पर रसूलुल्लाह की ताकीद है वो है बंदगी। बंदगी में तौहीद भी आ जाती है। बंदगी इंसान सीखे, इबादत नहीं, इबादत में और बंदगी में फ़र्क है। लिहाजा यहाँ पर फौरन बताया गया कि सर मुराद यहाँ पर इबादत नहीं है। मुमकिन इंसान इबादत कर रहा है और बहुत ज़्यादा इबादत कर रहा हो, लेकिन रूह है बंदगी उसके अंदर नहीं पाई जाती हो। कोई ज़रूरी नहीं है कि इबादत हो और बंदगी भी हो। बंदगी यानी तस्लीम होना परवरदगार की बारगाह में, सबमिशन। जनाब इब्राहिम से भी कहा गया या इब्राहिम असलम काला असलम तो लिरब्बिल आलमीन। इब्राहिम तस्लीम हो जाओ। जनाब इब्राहिम ने कहा कि मैं तस्लीम हूँ परवरदगार की बारगाह में। और जब दुआ करनी हुई तो दुआओं में से एक दुआ जनाब इब्राहिम की है कि रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लक व मिन ज़ुर्रियतना उम्मतन मुस्लिमतन लक, जो इसके पहले आपके सामने दुआ पेश की गई, फिर इशारा आपके सामने पेश किया जा रहा। चूँकि ये दुआ भी बहुत अहम है, ख़ासकर दुआ का अगर मौजू हो तो दुआ करने का सलीका अगर इंसान को सीखना है तो इब्राहिमी दुआ का अंदाज़ ये जो कुरान में जनाब इब्राहिम ने दुआ की है। बस पहली वो चीज़, अगर एक इंसान खलीलुल्लाह बनता है तो नबुवत की बुनियाद पर खलीलुल्लाह नहीं बना है, रसालत की बुनियाद पर इंसान खलीलुल्लाह नहीं बनता, बंदगी की बुनियाद पर इंसान खलीलुल्लाह बनता है। जिस बात पर फख्र किया जाता है, हबीबुल्लाह हो, कलीमुल्लाह हो, रूहुल्लाह हो, जो अम्बिया के सिफात हैं, ये सारे सिफात नबुवतों की बुनियाद पर नहीं मिले हैं, बंदगी की बुनियाद पर मिले हैं। और हाँ, बंदगी ही की बुनियाद पर नबुवत भी मिलती है। कभी कभी हम ये समझते हैं कि सबसे बड़ा मकाम जो दिया गया वो नबुवत है, वो इमामत है। नहीं, नबुवत और इमामत जो किसी को दी जाती है वो उसकी बंदगी की बुनियाद पर, बंदा कितना है ये इंसान। लिहाजा इंसान जिस हद तक अपनी बंदगी को बेहतर करता चला जाएगा, इन अब्द खुदा, उस हद तक वो अजीम इंसान होता है। यानी और किसी इंसान का अब्द यानी गुलाम, बंदा। गैर खुदा के सामने, किसी के भी सामने इंसान जिस कदर बंदगी करेगा उस कदर जलील होता चला जाएगा। कोई भी हो गैर खुदा, गैर खुदा के सामने बंदगी इंसान को जिल्लत के वादियों में खींचती हुई लेके जाती है, और खुदा के सामने बंदगी इंसान को इज्जत और इफ्तिखार देती हुई नजर आती है। और जिस चीज पर फख्र किया जाता है वो ये बंदगी है। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के इतना अजीम किरदार, तो 63 साल जिंदगी में इतना किरदार पेश किया है, इतनी अजमतें पेश की हैं कि वाकई इंसान को ताज्जुब होता है। लेकिन अगर इमाम फख्र करते हैं किसी चीज़ पर तो सिर्फ़ और सिर्फ बंदगी पर, और कुछ किसी चीज़ पे ना, अपनी जंगों पे फख्र है, ना अपनी शुजातों पे फख्र है, ना अपने तकवा पे फख्र है, ना अपने जोहद पे फख्र है, ना अपने
जूद व करम पे फख्र है, ना जो खैरात करते हैं उस पे फख्र है। फख्र तो छोड़ें, उसका जिक्र ही नहीं है। सर अलवी ज़िंदगी यह है कि उसका जिक्र ही नहीं है, उसका तज़किरा ही नहीं है। तज़किरा और जिक्र तो छोड़ें, शुक्रिया के भी तलबगार नहीं है। सब कुछ करके शुक्रिया के भी तलबगार नहीं। वो तो अल्लाह कहता है कि नहीं, अल्लाह शुक्रगुजार है। वो नहीं चाहते, ला ला नुरीद मिनकुम जज़ान वला शुकूरा, ला युरीद मिनकुम जज़ान वला, ला नुरीद, ना जज़ा चाहिए है, जज़ा नहीं चाहिए इसकी कोई। अली इब्न अबी तालिब का दीन ये है, अली इब्न तालिब का तर्ज जिंदगी ये है कि ना जज़ा चाहिए है, हत्ता शुक्रिया भी नहीं चाहिए। ये कुरान आगे कह रहा है, खुद नहीं कह रहे हैं। हम भी कभी कभी कहते हैं ये काम हम कर रहे हैं फकत खुदा के लिए, लेकिन हम ये कह रहे होते हैं, हमारा कहना और है, उधर से आकर सनद दी जाए ये और है। इमाम खुद नहीं कह रहे हमें कुछ नहीं चाहिए, अल्लाह आगे कह रहा है कि इनको कुछ नहीं चाहिए। दोनों में बहुत फर्क हो जाता है। हम जब एक कोई मामूली अमल भी कर रहे होते तो सारी कोशिश आरजू ये होती किसी तरह वो बात पहुंच जाए आगे तक। ये बंदगी नहीं अजीज़ो, यानी हुनर बंदगी अभी नहीं सीखा है। अपने बंदे हैं, कुरान कहता है कुछ लोगों के लिए, अफरायता अरायत अल्लज़ी मन इत्तखज़ा इलाहु हवा, क्या उस इंसान को नहीं देखा कि जिसने अपनी ख्वाहिशों को अपना खुदा बना रखा है। बंदगी करता है किसकी? अपनी ख्वाहिशों की बंदगी। अच्छा काम भी करता है तो ख्वाहिशों की बुनियाद पे आकर अच्छा काम कर रहा होता है, बंदगी अपनी कर रहा है, अल्लाह की बंदगी नहीं है। अगर मस्जिद में कुछ देना भी है तो ख्वाहिशों का असीर होकर। तो जो हमारे कल मेरे दोस्त एक अच्छा सा किस्सा सुना रहे थे, किसी अपने बुजुर्गवार से सुना, मेरे उस्ताद से गलबन, कि एक आदमी ने नमाज शब पढ़ रहा था, नमाज शब पढ़ने के लिए उठा तो उसने, यानी बंदा ख्वाहिश का बंदा किस कदर होता है, मिसाल के ज़रिए से नमाज शब पढ़ने के लिए उठा, अंधेरा था, रात थी, तो पहले लाइट वाइट जलाई, किसी तरह किसी दूसरों को मालूम हो जाए कि मैं नमाज शब पढ़ने के लिए उठ गया हूँ, लेकिन लोग गहरी नींद सो रहे थे, किसी को कुछ अंदाज़ा नहीं हुआ। फिर बाथरूम वगैरह गया, दरवाज़ा तेज़ी से बंद किया। अब उठा के तो नहीं कह सकता मैं नमाज शब पढ़ने जा रहा हूँ, लेकिन उससे भी किसी की आँख नहीं खुली है, बेचारा नमाज शब ऐसी उसने पढ़ ली किसी तरह से। ऐसी नमाज शब बड़ी मुश्किल से पढ़ी उसने, चूँकि उसकी टेंशन में उसने गुजार दी। सुबह ही जब नाश्ते पर आकर बैठा मेज़ पर, नाश्ते की मेज़ पर, तो पानी पे पानी पीता चला जा रहा है, उड़ेल उड़ेल के गिलास पे गिलास पानी पीता चला। माँ ने पूछा क्यों इतना पानी क्यों पी रहे हो, सुबह सुबह इस कदर पानी पीने की क्या ज़रूरत है? कहा मालूम नहीं है, आखिर जो आदमी नमाज शब पढ़ेगा तो पानी तो ज़्यादा पीना पड़ेगा ना, तो किसी न किसी तरह बताना है कि नमाज शब मैंने पढ़ी है। हम लोगों का हाल तकरीबन यही हुआ करता है, किसी न किसी तरह बताना, एक नेक काम कर लिया है, डायरेक्ट नहीं बताएंगे तो दूसरे अंदाज से, अरे वो मस्जिद में ज़रूरत थी, अज़ा खाने में लोग नहीं दे रहे थे, थोड़ा थोड़ा पैसा दे रहे थे, मैंने थोड़ा ज़्यादा दे दिया। बहुत ही आजजी से, बहुत ही इज्ज़त के साथ, ज़रूरत थी दे दिया, राह खुदा में दे दिया। ये बताने का जज्बा जो होता है ना, ये यानी हुनर बंदगी नहीं आया इंसान में, मुश्किल है, यानी इस्लामी तरबियत हमारी नहीं हो पाई, इसलिए ये सारे जज्बात उभर उभर के सामने आते हैं। अभी हमारी तरबियत इस्लाम की तरबियत, अली इब्न अबी तालिब जो तरबियत करना चाहते हैं वो तरबियत हमारी अभी नहीं हो पाई है। हमने इमाम अलैहिस्सलाम का नाम बहुत लिया है, लेकिन अली इब्न अबी तालिब की तरबियत का कोई एक शामा भी नहीं नजर आता। इसलिए दो पैसा भी अगर देना होता है तो किस तरह दिल में बार बार ये उभर के आता है कि किस तरह इसको बता दें, किस तरह दोस्त को बता दें, किस तरह भाई को बता दें, किसी को नहीं बताया, जाके बीवी को बता दें कि आज हम ये काम करके आए हैं, आज ये खैर करके आए हैं। कुछ छिपा के रखो अपने अल्लाह के लिए सिर्फ। ये हमारी वाकई, अगर हमारी इस्लामी और वो तरबियत जो रसूलुल्लाह करना चाहते, अगर वो तरबियत हमारी होती, अगर हमारी कुरानी तरबियत, कुरान कहता है ला तुबतलु सदकातकुम बिल मन्ने वल अज़ा, अपने सदकात को बातिल ना कर दो एहसान जता जता कर। मन यानी एहसान, और एहसान जताते जाते इंसान अजियत भी करना शुरू कर, तुमने मैंने इतना तुम्हारे साथ किया तुम कुछ भी तो करो, ये हो गई अजियत अज़ा। कुरान ला तुबतलु सदकातकुम बिल मन्ने, दो तीन सफ़े तक कुरान ने सिर्फ इसके बारे में गुफ्तगू की है। सूरह बकरा पढ़ डाले, इंशाल्लाह भी पढ़ा होगा आप लोगों ने,
दो तीन सफ़े तक मुसलसल कुरान की गुफ्तगु है कि अगर कोई खैर कर रहे हैं तो किस तरह खैर करो, बातिल ना कर दो, खैर भी करो और बातिल भी कर दो उसे। यानी बंदगी नहीं सीखी थी अभी, हुनर बंदगी नहीं आया था इंसान में, इसलिए मुश्किल हैं। इसलिए मैं कहता हूँ ये मेरी तरबियत चूँकि इस्लामी तरबियत नहीं, अगर इस्लामी तरबियत होती तो वो पैसे जो नमाज जुमा में ऐलान होते हैं उससे कहीं ज़्यादा पैसे उसमें होते, जो बाक्स रखा होता है नीचे अफतारी का बाक्स होता है उसमें, अब ये मुंतजमीन लोग जानते हैं उसमें कितना पैसा आता है। मुश्किल क्यों है, यानी हमारी वाकई इस्लामी तरबियत नहीं हो पाई है, हमारी अलवी तरबियत नहीं हो पाई है। अगर अलवी तरबियत हो गई होती, अगर मुहम्मदी तरबियत हमारी हो गई होती तो वो बाक्स ज़्यादा भरे होते और इधर जो ऐलान हो रहा होता है वो बहुत ही, उसमें बहुत ही कम तादाद होती, उधर बहुत ज़्यादा था, उधर लाखों होते इधर 200-400 लोग आते, भाई चलो ये भी है। लेकिन मुश्किल कहाँ पर है, मुश्किल बिल्कुल उल्टा मामला है, हुनर बंदगी नहीं सिखाया गया है। बंदा जब होता है तो सिर्फ अल्लाह का बंदा होता है, और जो सिर्फ अल्लाह का बंदा होता है फिर वो अपना भी बंदा नहीं रह जाता। ये सब कुछ क्यों है, इसलिए कि हम अपने बंदे हैं। फराइत मन इत्तखज़ा इलाहु हवा, अपनी ख्वाहिशों को इंसान ने अपना बंदा बना रखा है। नेक काम भी करता है तो ख्वाहिशों की बुनियाद पर कर रहा होता है। हाँ, लेकिन अगर बंदगी आ जाए इंसान में, बंदगी आ जाती है तो जान भी दे रहा होता है इंसान, लेकिन किसी जजा की आरजू नहीं होती, किसी शुक्रिया की आरजू नहीं होती। करबला वालों को किस चीज की आरजू थी, जन्नत की आरजू थी, जन्नत तो हुसैन इब्न अली दे रहे थे, लेकिन वो जन्नत लेने के लिए नहीं आए थे। करबला वालों की बंदगी और करबला वालों की इमामत शनासी ये है कि कोई आरजू नहीं। ये तो कुछ वाकयात हमारी जिंदगी में आ गए हैं जो बयान होते हैं, नहीं मालूम क्या किया होगा अहले बैत ने जो नहीं आया। ये तो खुदा ने आके बयान कर दिया, रोटियों के देने का किस्सा अगर खुदा ने बयान किया, अगर खुदा ने बयान ना किया होता अल्लाह ने तो हमें क्या मालूम होता, किसी को मालूम होता। रसूलुल्लाह को भी इत्तला नहीं है, घर में छोटे छोटे बच्चे, रोजेदार बच्चे भूख की उस मंजिल में पहुंच गए हैं कि रसूलुल्लाह ने आके देखा तो आंखों से आंसू जारी होना शुरू हो गया, लेकिन ये रसूलुल्लाह को भी बताने को तैयार नहीं है। अल्लाह कहता है रसूलुल्लाह जाओ इस घर में, यहां रोटियां मुसलसल दी जा रही हैं, कभी यतीमों को, कभी मिस्कीनों को, कभी ये तो अमून अत्ताम अला हुब्बे ही मिस्कीनों यतीमों वसीर। किसी को खबर नहीं, ये हुनर बंदगी, ये सीखना है अहले बैत अलैहिस्सलाम से, ये सीखना भी जिक्र आ रहा है अहले बैत, खास एक रुकन दीन में एक जो अहम रुकन रसूलुल्लाह ने बयान किया जनाब अबू ज़र से, वो है अहले बैत अलैहिस्सलाम की मोहब्बत। नहीं मालूम आज पहुंच पाएंगे वहां तक कि नहीं। दीन के बुनियादी रुकन में से एक रुकन क्या है, मोहब्बत अहले बैत, लेकिन उस उनवान के साथ कि जिसको रसूलुल्लाह बयान करना चाह रहे हैं, ना वो उनवान की जो हमारे जहनों में है, फ़र्क है, दोनों में बहुत फ़र्क है। जनाब अबू ज़र की मोहब्बत में और हमारी मोहब्बतों में बहुत फ़र्क है। अलबत्ता हमारा नज़रिया है कि जिस तरह हम मोहब्बत करते हैं वही बेहतरीन मोहब्बत है, लिहाजा अगर कोई दूसरा मोहब्बत भी करता है तो उसको मानने को तैयार है। अहले सुन्नत भी अहले बैत से मोहब्बत करते हैं, अहले सुन्नत की बड़ी तादाद अहले बैत से मोहब्बत करते हैं, लेकिन हम क्या कहते हैं, मेरे अंदाज से मोहब्बत करो। फिर जाके जनाब सलमान से कहे कि हम लोगों का हाल क्या है, अगर जनाब सलमान भी हमारे ही मेयार पे अमल करना शुरू कर दें तो जनाब सलमान कहेंगे कि तुम सब के सब जहन्नम में जाओ, तुम लोगों की मोहब्बत क्या है, तुम क्या अली इब्न अबी तालिब से मोहब्बत, अगर मोहब्बत करना तो मेरी तरह करो। तो पहला हुनर जो सिखाया गया, यानी जो बिल्डिंग बन रही है दीन की, बिल्डिंग दीनदारी की जो बिल्डिंग बन रही, उस दीनदारी की बिल्डिंग में पहले पर्दों के पीछे नहीं जाए इंसान, पर्दे खरीद के लाकर रख दे और बारिश हो जाए, ये तो काम कोई नहीं करता। पर्दे लाके खरीद दिया, डेकोरेशन के सामान लाके खरीद दिया, सोफा सेट लाके खरीद के रख दिए, बहुत सारे सामान खरीद के रख दिए, ना बुनियाद बनाई, ना दीवार बनाई, ना छत बनाई, सारी चीजें आमादा हैं और बुनियाद तैयार नहीं है, क्या हाल होगा इसका, या अगर एक हवा के एक झोंके से खराब होगा, बारिश के एक झोंके से खराब होगा। ऐसे हमारे बहुत सारे दीन के आमाल बहुत सारे होते हैं, शैतान आकर एक फूंक मारता है ऐसे बुड़ जाता है, क्यों, इसलिए कि बुनियादें कमजोर हैं।
बुनियाद की कोई फिक्र ही नहीं है। ईंटों पे ईंटें रखते चले गए, सजाते गए, लेकिन बुनियाद की कोई फिक्र नहीं की। बाद लोग दीनदारी, दीन का आगाज कहाँ से करते? दीन की तबलीग का आगाज दाढ़ी से करते हैं। दाढ़ी भी है लेकिन आगाज दीन नहीं है। ये बात के मरहलों की मंजिल है। पहले दीन से इश्क पैदा करे इंसान, फिर बाद चीजें खुद ब खुद आना शुरू हो जाती हैं। जोर दे देकर नमाज पढ़ाएंगे, ये नमाज अभी तो पढ़ लेगा चूंकि आपके अंडर में चल रहा है, लेकिन जब आपके हाथ से निकलेगा और कॉलेज पहुंचेगा, यूनिवर्सिटी पहुंचेगा, आपके हाथ से निकल गया, अब ये नमाज नहीं पढ़ेगा। क्यों? इसलिए जब तक आपके अंडर में था तब तक नमाज पढ़ रहा था, लेकिन अगर उसके अंदर इश्क दीन पैदा किया, बंदगी, हुनरे बंदगी का एक छोटा सा दिया अगर उसके दिल में जला दिया, तो किसी भी माहौल में यह इंसान जाएगा अपने सब पूरे दीन को महफूज रखेगा। हमें अपने जवानों के बारे में बहुत खतरा है, खासकर जो माहौल धीरे धीरे तब्दील, धीरे धीरे नहीं, बहुत तेजी से जो तब्दील होता जा रहा है। बस आखिरी इधर गुज़श्ता 10 सालों में जो हालत हुई है, थोड़ा कभी कभी ज़रूरत है एनालाइज कर लेने की। 2-10 सालों में हालत हुई है यहाँ पर, अपने मुल्क की हम कर रहे हैं, अभी दूसरे मुल्कों की बात नहीं है, उससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है आइंदा 10 सालों में क्या कुछ होने वाला है। तो जो फरमा रहे हैं खुश नहीं हो बहुत मुतमईन कि यहाँ पे एक अच्छा सेंटर है, हुसैनिया है, नमाज हो रही है, रोज़ा हो रहा है, हम तो आराम से बंदगी कर रहे हैं। नहीं, अगर गुज़श्ता 10 सालों को समझ सकते हैं तो आइंदा के 10 सालों का अंदाज़ा खुद ही हो सकता है। फिर अपनी ज़िंदगी तो गुजर गई, फिर अपने बेटों को भी अंदाज़ा खुद ही कर सकते हैं, अपनी बात की नस्लों का अंदाज़ा भी खुद ही कर सकते हैं। कौन सी चीज़ है जो आकर इंसान को महफूज रखेगी इस हालत में? ऊपर ऊपर की नमाजें नहीं महफूज रखेंगी, बंदगी इंसान को महफूज रखेगी जो काबिल फख्र है। इमाम अली अलैहिस्सलाम जिस चीज में फख्र कर रहे हैं, किसी चीज पे, एक मसले पे फख्र किया, इलाही कफा बी इज्जा अन अकून लका अब्दा, परवरदिगारा मेरी इज्जत के लिए सिर्फ इतना काफी है कि मैं बंदा हूं तेरा, मैं अली हूं, मैं शुजा हूं, मैं गैरतमंद हूं, मैं दीन की हिफाजत करने वाला हूं, मैं रसूलुल्लाह की हिफाजत करने वाला हूं, मैं कुरान की हिफाजत करने वाला हूं, मैं कुर्बानियां देने वाला हूं, मैं जख्म खाने वाला हूं, मैं जंगों को जीतने वाला हूं, कुछ भी नहीं, एक जिक्र भी अली की जबानी नहीं है। और अगर अली जिक्र कर रहे हैं और जिक्र नहीं फख्र कर रहे हैं तो किस बात पे? इलाही कफा बी इज्जा अन अकून लका अब्दा, परवरदिगारा मेरी इज्जत के लिए काफी है, कफा बी काफी है मेरी इज्जत के लिए कि मैं तेरा बंदा हूं, बस। मैं कफा बी फखरा अन तकून ली रब्बा, और मेरे फख्र के लिए ये काफी है कि तू मेरा परवरदिगार है। अली इब्न अबी तालिब सिर्फ एक बात पे फख्र करते हैं। हमारे फख्र को देखना शुरू करें, किन किन बातों पे फख्र करते हैं। कभी झूठे मूठे इल्म पे फख्र कर रहे होते हैं, कभी अपने लिबास पे फख्र कर रहे होते हैं, कभी अपनी डिग्रियों पे फख्र कर रहे होते हैं, कभी अपनी बिल्डिंग पे फख्र कर रहे होते हैं, कभी अपने कार पे फख्र कर रहे होते हैं, कभी अपने मोबाइल सेट पे फख्र कर रहे होते हैं। आज के जो फख्र है नौजवानों के फख्र, नए नए सेट खरीद के फिर उसको दूसरों के सामने निकाल के, काम नहीं होता फिर भी उसको जो ऑप्शन पे है कुछ ना कुछ दबा रहे होते हैं कि दूसरा देखे मेरे पास कौन सा सेट है नए मॉडल के, बिल्कुल। ये हमारे फख्र, ये सारे फख्र हैं। और अली इब्न अबी तालिब का फख्र क्या है? कफा बी फखरा अन तकून अली रब्बा, परवरदिगारा मेरे फख्र के लिए, अली इब्न अबी तालिब के इतना सब कुछ कर लेने के बाद अगर फख्र किसी चीज पर, तो एक बात पर, परवरदिगारा तू मेरा रब है, इस पर फख्र है। बस इसके बाद क्या करे परवरदिगार? अंता कमा उहिब फजअलनी कमा तुहिब, परवरदिगारा तू तो वैसे ही है जैसा मैं चाहता हूं, बस तू मुझे भी वैसे ही बना दे जैसा तू चाहता है, यानी बंदा बना दे, और कुछ नहीं चाहिए मुझे, सिर्फ बंदा बना दे मुझे, सिर्फ मुझे बंदगी चाहिए। लिहाजा अगर कोई अली इब्न अबी तालिब बनता है तो इमामत की वजह से नहीं, बंदगी की वजह से। बंदगी की वजह से इमामत दी जाती है। इसके पहले अर्ज कर चुका हूं, इमामत जिम्मेदारी है, और जिम्मेदारी उसे दी जाती है जिसके अंदर क्वालिटी पाई जाती है उस चीज की। दुनिया के भी यही कानून है कि जिसके अंदर क्वालिटी होगी उसको जिम्मेदारी दी जाएगी। ये नहीं कि इंसान की मैं तो ये हूं, मैं तो फला हूं, मेरे साथ तासुब किया गया, मेरे साथ ये किया गया, नहीं। क्वालिटी पैदा करे इंसान,
कितना इंसान तासुब करेगा, है कुछ चीजें हैं, लेकिन अपने अंदर वो क्वालिटी पैदा कर ले तो ढूंढते हुए खुद ही आएंगे लोग, सारी दुनिया से ढूंढते हुए आते हैं। इमामत भी किस लिए दी जाती है, क्योंकि क्वालिटी है इसलिए इमामत दी जाती है। पहले से खुदा को मालूम है, पहले से खुदा को मालूम है कि ये क्वालिटी पेश करने वाले हैं, लिहाजा ये इमामत भी दे रहे हैं, ये नबूवत भी दे रहे हैं, ये खुल्लत भी दे रहे हैं, ये वलायत भी दे रहे हैं, ये रूहुल्लाह का लगब, ये हबीबुल्लाह का लगब, ये कलीमुल्लाह का लगब, ये सफ़ीउल्लाह का लगब, ये सब कुछ किस लिए? चूँकि एक क्वालिटी पाई जाती है और वो बंदगी, और बंदगी यानी क्या? खुलासा परवरदगार तस्लीम है सिरे सामने, तस्लीम होने का हुनर, सबमिट होने का हुनर, अपने आप को खुदा की बारगाह में पेश कर देने का हुनर, वफव्वज़ अम्री इलल्लाह, सारे मसाइल को परवरदगार के हवाले कर देने का हुनर। ये हुनर अगर पैदा हो गया, यानी बंदगी, आगाज़ बंदगी, और ये बंदगी जब इंसान में पैदा हो जाती है तो फरमाया अल-उबूदियत फी कुनहिर रुबूबिया, उबूदियत वो है जिसकी जात में रुबूबियत छिपी हुई है। अगर इंसान बंदा बन जाता है तो रुबूबियत के कारनामे उसकी जात से जाहिर होना शुरू हो जाते हैं, इसलिए धोखा भी खाता है इंसान। बंदगी के जात में, बंदगी के बतन में क्या छिपा हुआ है? रुबूबियत। यानी अल्लाह ने यह कानून बनाया कि जितना मेरी बंदगी करते जाओगे अपनी रुबूबियत का हिस्सा मैं तुम्हें उस कदर देता चला जाऊंगा, अख्तियार देता चला जाऊंगा, कुदरत तुम्हें देता चला जाऊंगा। अब्दी अतैनी अजअलुका मिसली, ऐ मेरे बंदे तू मेरी इताअत कर, मेरा बंदा बन जा तो मैं तुझे अपने जैसा बनाना शुरू कर दूंगा, अपने जैसा। अपने जैसा यानी क्या? यानी सिफात परवरदगार झलकने लगेगी इंसान में। ये जैसे हदीस कुदसी है, तू मेरा बंदा बन जा, अब्दी अतैनी अजअलुका मिसली, अपने मिसल कि हजारों साल गुजर जाने के बाद भी चटियल मैदानों में, सहराओं में जिंदगी करने वाले इब्राहिम आज भी दिलों में बसे हुए हैं। क्यों दिलों में बसे हुए हैं? बंदगी की बुनियाद पर। क्यों दिलों में इस तरह बस जाता है इंसान? अपने माँ बाप को, अपने अजीज बेटे को इंसान, मसलन मौत हो जाती है, एक दो दिन रोता है, तीसरे दिन उसकी आंखों से आंसू, चाहता है कि आंसू निकले, नहीं निकलता है। मसलन 10-20 दिन बाद कोई मेहमान आता है और खवातीन थोड़ा बेहतर तरीके से रो लेती हैं, उनका दिल ज़्यादा नर्म होता है, लेकिन मर्द चाहता है कि रोए उसके आंसू, नहीं निकलता, वाकई नहीं निकलता। दो चार दिन तक अजीज तरीन इंसान मर गया है, बाप मर गया है, बेटा मर गया है, माँ का इंतकाल हो गया है, एक दो दिन तक दिल नर्म होता है, दिल पसीजता है, लेकिन दो चार दिन बाद फिर आंसू नहीं निकलता, माँ बाप के लिए आंसू नहीं निकलता। लेकिन क्या बात है कि 1400 साल गुजर जाने के बाद आज भी करबला वालों के लिए आंसू उबल पड़ते हैं? किस बुनियाद पे उबल पड़ते हैं? हुसैन इब्न अली का नाम आता है और आंसू उबल पड़ते हैं, दिलों से निकलकर आंखों तक आ जाते हैं, क्योंकि हुनर बंदगी आता था उन्हें, बंदे खुदा हो चुके थे, अल्लाह के सिवा और कुछ भी नहीं था। और करबला, हुसैन इब्न अली ने अपने साथियों को भी हुनर बंदगी सिखा दिया था, और करबला के जीने का और करबला के बाकी रखने का मकसद भी है कि करबलाइयों को हुसन हुनर बंदगी सिखा दिया जाए, राह बंदगी पे इंसान कदम उठाना शुरू कर दे, फिर ये सारी मुश्किलात खुद ब खुद हल होना शुरू हो जाती हैं। अपने झगड़े, इसके झगड़े, ये देना, ये ओहदा, ये वो, इसको दें, उसको दें, ये सारे मसाइल क्या हैं? क्योंकि इंसान आशना नहीं है लज्जत बंदगी से, अपने आप को आशना नहीं करवाया है। रसूलुल्लाह ने जनाब अबू ज़र जैसे बंदे को, जनाब अबू ज़र जैसे सहाबी को, जनाब अबू ज़र जैसे बाईमान इंसान को जो पहला हुनर सिखाया है वो ये कि अबू ज़र बंदे बनो, अल्लाह के बंदे बनो। जो मैं भी बंदा हूँ, मुझे भी अगर फ़ख्र है तो सिर्फ बंदा होने पे फ़ख्र है, बाकी तो सब जिम्मेदारियाँ हैं। कुरान आया है कमर टूट गई मेरी, रसूलुल्लाह ने फरमाया कि शय्यबत निसूरत हूद, सूरह हूद ने मेरी कमर तोड़ दी, मुझे बूढ़ा कर दिया, क्योंकि उसमें कहा गया ए रसूल वैसे ही अमल करो जैसा खुदा चाहता है। जिम्मेदारियाँ ये सारी जिम्मेदारियाँ इंसान की कमर तोड़ती हैं, लेकिन जो चीज़ काबिल फ़ख्र होती है वो बस पहली मंजिल, जो बिल्डिंग बनती है दीनदारी की, उस बिल्डिंग में पहली मंजिल बंदगी की मंजिल है, बंदगी में तौहीद है। और उसके बारे में ये सारे जुमले जो कल आपके सामने पेश किए कि बंदा मारिफत कैसे फरमाएगी, अवालम अन्ना अव्वला इबादतिल्लाह,
المعرفت بہ, اور جان لو کہ بندگی کا پہلا نقطہ, پہلا قدم جو اٹھایا جائے وہ اللہ کی معرفت, جس کے لیے عرض کیا کہ اس کے لیے بہت ہی کم فرصت ہوتی ہے, اللہ کی معرفت. اور اس کی معرفت کس طرح سے کہ وہ اول ہے, اس کے پہلے کوئی نہیں ہے, وہ تنہا ہے, اس کا ثانی کوئی نہیں ہے, وہ باقی ہے, اس کی کوئی انتہا نہیں ہے, وہ زمین و آسمان کا پیدا کرنے والا ہے, زمین و آسمان کے درمیان جو کچھ ہے, زمین و آسمان میں جو کچھ ہے, وہ لطیف ہے, وہ خبیر ہے, آگاہ ہے, دلوں کے رازوں سے آگاہ ہے, اور وہ ہر شے پر قادر ہے. یہ آغاز معرفت ہے, یہ صرف لفظ نہیں عزیزو. یہ نہیں کہ ہم کہیں اللہ تو ہر شے پہ قادر ہے, کہیں یہ کہ اللہ ہر شے پہ قادر ہے, لیکن تصور ذہن میں ہو کہ نہیں ہم ہر چیز پہ قادر ہیں. بیٹے کی زندگی ہمارے ہاتھ میں ہے, بچوں کی زندگی ہمارے ہاتھ میں ہے, بیوی کا خرچہ ہمارے ہاتھ میں ہے, گھر چل رہا ہے تو ہماری وجہ سے, اگر ہم نہ ہوتے تو بیٹے کا کیا ہوتا, اگر ہم نہ ہوتے تو بیوی کا کیا ہوتا, اگر ہم نہ ہوتے تو گھر کا کیا ہوتا, اگر ہم نہ ہوتے تو اس جماعت کا کیا ہوتا, اگر ہم نہ ہوتے تو مومنین کا کیا ہوتا. یعنی قادر اپنے آپ کو سمجھ رہا ہے انسان, وہی انسان جو روزانہ کہتا ہے کہ بحول اللہ وقوت ہی اقوم وعقد, پروردگارہ میرا اٹھنا بیٹھنا سب تیری طاقت سے ہے, وہی جب کہے کہ باہر نکلتا کہتا نہیں سب کچھ میں کر رہا ہوں, یہ پورا چل رہا ہے تو میری وجہ سے چل رہا ہے, پورا نظام ہستی میری وجہ سے چل رہا ہے, اگر میں نہیں ہوتا تو کیا ہوتا, اگر میں نہ ہوتا تو کیا ہوتا. رب کی جگہ پر اپنے آپ کو لے جا کے رکھتا ہے انسان. کیوں؟ اس لیے کہ یہ ساری لفظیں صرف ادا کر رہا ہوتا ہے, قادر ذات پروردگار ہے, وہ بارگاہ ہے جہاں جا کر انسان کچھ طلب کرتا ہے. یہ جگہ جگہ کے جا کر ٹھوکرے جو کھاتا ہے انسان, اس کی وجہ ہے کہ نہیں مانتا قادر اللہ کو. قدرت دوسروں کے ہاتھوں میں دے رکھی ہے, قدرت شیطان کے ہاتھ میں دے کے رکھی ہے. جیسے میں نے پرسوں آپ کے سامنے عرض کیا تھا, جو شیطان پرست لوگ ہیں ان کی آئیڈیالوجی یہ ہے کہ شیطان بہت قادر ہے, بہت پاورفل ہے. ان کی آئیڈیالوجی کی بنیاد پہ شیطان پرستی کرتے ہیں. شیطان بہت پاورفل ہے اس لیے ہم شیطان پرستی کریں گے, اور شیطان پرستی کرنے میں مزے بھی بہت ہیں, لیکن مزے لذتوں کا شاید فرصت نہیں ہو پائے گی. لذتیں انسان میں, لذتیں ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن لذتوں میں فرق ہے. پہلے اشارہ ہو چکا ہے آپ کی خدمت میں, قادر اس کی ذات ہے. پہلا رکن بندگی کا, پہلا رکن عبودیت کا, پہلا رکن معرفت پروردگار. دوسرا رکن ثم الایمان بی, رسول اللہ فرما رہا ہے اے عذر, بندگی کا دوسرا رکن ہے کہ میرے اوپر ایمان, رسول اللہ کی ذات پر ایمان, رسول اللہ کی ذات پر ایمان, رسول اللہ کی زندگی پر ایمان, رسول اللہ کے مقصد پر ایمان, رسول اللہ کی روش زندگی پر ایمان. رسول اللہ کے سلسلے میں بہت کمیاں ہیں ہماری زندگی میں عزیزو, ہم میں بھی, سب میں, سارے مسلمانوں میں. شاید دوسرے لوگ رسول اللہ کو ہم سے بہتر سمجھے ہوئے ہیں. کچھ سالوں پہلے ایک کتاب پڑھی تھی, کسی یوروپ کے رائٹر کی لکھی ہوئی کتاب ہے, واقعاً رسول اللہ کا حق نہیں ادا ہوا ہے, مسلمانوں نے رسول اللہ کا حق نہیں ادا کیا ہے. ایک تبرک کے طور پہ آ کر کہہ کے چلے جاتے ہیں رسول اللہ, وہ بھی مجبور نہ ہوتے شاید وہ بھی نہ کہتے. جیسے آپ سعودی عرب جائیں تو سعودی عرب والے کھڑے ہو کہے تو جنت البقیع میں اگر ہمارے اختیار میں ہوتا رسول اللہ کی روزہ بھی ہم توڑ دیتے, خود کہہ رہے ہوتے, زبان سے کہہ رہے ہوتے, اپنے کانوں سے سنا ہے, دوسرے لوگوں نے بھی بتایا ہے کہ ہمارے اختیار میں ہوتا تو ہم رسول اللہ کا روزہ بھی تو, رسول اللہ کا البتہ روزہ ہی نہیں, رسول اللہ روزہ تو دور کی بات ہے, رسول اللہ کے پیغام کا حق مسلمانوں نے ابھی تک نہیں ادا کیا. جو پیغام, رسول اللہ کچھ بھی نہیں تھے, رسول اللہ صرف اور صرف پیغام لانے والے, وما محمد الا رسول, رسول یعنی پیغام لانے والا, رسالہ یعنی پیغام, عربی میں کہتے ہیں رسالہ, رسالت یعنی پیغام, رسول یعنی پیغام لانے والا. قرآن کیا کہتا ہے, وما محمد الا رسول, رسول پیغام لانے والے کے سوا, اور رسول کے سوا کچھ نہیں محمد. یہ جو رسول ہیں, نہیں, کسی نے حق نہیں ادا کیا, نہ شیعوں نے حق ادا کیا, نہ اہل سنت نے رسول اللہ کا حق ادا کیا. چند میلاد منا لینا, چند ذکر کر لینا, رسول اللہ کا حق نہیں ادا ہوتا. رسول اللہ آئے تھے پوری انسانیت کو تبدیل کر دینے کے لیے, اور جہاں تک رسول اللہ کا پیغام پہنچا وہاں تک انسانیت تبدیل ہو گئی. اور جب ہم نے آ کر خود رکاوٹ ڈال دی پیغام میں رسول اللہ کے, تو پھر اثرات دھیرے دھیرے ختم ہونا
शुरू होगा। अलबत्त पलटेगा जमाना, रुकावटें हमने खुद डाली, मुसलमानों ने डाली हैं, मुसलमान हाकिमों ने डाली है, मुसलमान उम्मत ने डाली है रसूलुल्लाह के ऊपर पैगाम पे रुकावट। रसूलुल्लाह का कहीं भी हक अदा नहीं हुआ, रसूलुल्लाह पे ईमान का हक अदा नहीं हुआ। वो मगरबी दानिशमंद ने लिखा है 100 लोगों के नाम, यानी वो बेहतर समझा था, जिस तरह भी समझा, जिस तरह शायद मुतालिया करके, लेकिन बहुत अच्छा समझा उसने। उसने पूरी एक किताब लिखी कई साल पहले, वो पढ़ा हुआ था उस किताब का। उसने पूरी किताब लिखी दुनिया के 100 ऐसे लोगों का नाम तरतीब के साथ कि जिन्होंने इंसानियत की बड़ी खिदमतें की हैं और इंसानियत के ऊपर सबसे बड़ा असर डाला है। अब एक क्रिश्चियन अगर ये किताब लिखेगा तो पहला नाम किसका होना चाहिए आपकी निगाह में? तो जो फरमा रहे हैं, हम लोगों के जहन में आता पहला नाम एडिशन का होना चाहिए, चूंकि हमें साइंस जो हमें आकर आसानियां फराहम कर दे वो हमें बहुत अच्छा लगता है, हमें सहूलतें फराहम कर दे, ठीक है, खिदमतें हैं, इनकार नहीं है। पहला नाम आइंस्टाइन का होना चाहिए, बड़ी खिदमत की है, एटम बम बनाया उसके जरिए से, बन गया। मतलब वो ये नहीं चाहता था, लोगों ने बनाया, उसको अफसोस हो रहा था कि मेरे इल्म के नतीजे में एटम बम बनाए। एक क्रिश्चियन ने जब लिखा कि 100 वो लोग जिन्होंने दुनिया पर सबसे बड़ी तासीर डाली है, उसने जनाब ईसा का भी नाम तीसरे नंबर पे डाला है, पहले नंबर पे रसूल अल्लाह का नाम लिखा है मोहम्मद। पहला इंसान जिसने दुनिया को इस कदर मुनकलिब किया है। अभी शायद हम रसूलुल्लाह की पूरी जिंदगी के बारे में भी हमें आगाही नहीं है, पढ़ा भी नहीं जाता, और बाज़ चीज़ें तो बहुत ही तलख है जो काबिल बयान नहीं है, बहुत ही तलख हैं, वाकई रसूलुल्लाह के बारे में बहुत तलख हैं। रसूलुल्लाह ने आकर पूरी दुनिया को, सिर्फ मक्के को बदलने नहीं आए थे रसूलुल्लाह, सिर्फ मदीने को नहीं, सिर्फ अरब को नहीं, पूरी दुनिया को। रसूलुल्लाह फरमाते हैं इला काफ़तिन नास, यहीं पर जुमला आया है कि अरसलनी इला काफ़तिन नास, क़यामत तक के इंसानों के लिए हमें भेजा गया है पैगाम लेके, अल्लाह का पैगाम, ऐसा पैगाम जो इंसान को खोखले, इंसान को पुर कर दे। जो पहले आपके सामने आ रही है, खाली हो गया इंसान, अंदर से खाली इंसान, इस खोखले इंसान को कुछ चाहिए। वो खोखला इंसान क्या चाहिए इसको है, कौन सी चीज इसके अंदर डाली जाएगी खाली इंसान, मुस्तरिब इंसान पुर हो जाए? और कुछ नहीं चाहिए, वो पैगाम इलाही है कि जिसके जरिए से इंसान को पुर होता है इंसान, वजनी होता है इंसान, हल्का हो गया इंसान, अपने ऊपर बहुत सारी चीज़ें भर ली हैं, उसने लाद ली हैं, लेकिन खुद हल्का हो गया इंसान। रसूलुल्लाह का भी इस ज़ात का हक नहीं अदा हो पाया है। अहले सुन्नत कहीं भाग रहे होते हैं, नहीं मालूम क्या क्या कर रहे होते हैं। पिछले साल हम एक जगह इसी बॉम्बे में थे, रसूलुल्लाह की विलादत के मौके पर करीब पे एक जश्न मनाया गया, जश्न में बरहना सर लड़की आकर वो कवाली पढ़ रही थी और सब टोपी लगा लगा कर बाहर बैठे हुए थे, हजारों के मजमे में जा जाकर उसे पैसा दे रहे थे। ये रसूलुल्लाह का हक है, यानी इंसान मर जाए इस देख के, इस मंजर को, कि अगर रसूलुल्लाह के बारे में नात पढ़ी जा रही है, बरहना सर बेपर्दा बेहिजाब जवान लड़की रसूलुल्लाह के नात पढ़ रही है और सारे मौलवी मुल्ला बैठे हुए हैं टोपियां लगाकर, और एक एक शेर पे आकर 10-10 रुपए पकड़ा रहे हैं, 100-100 रुपए पकड़ा रहे हैं, अपनी आंखों से ये मंजर देखा है। ये रसूलुल्लाह का हक है, नहीं रसूलुल्लाह जो कुछ लेके आए थे, यानी क्या, यानी बात दिलों तक उतारने के लिए, दिलों को तब्दील करने के लिए, रूहों को तब्दील करने के लिए, इंसान की हजारों बीमारियां जिसमें मुबतला है ये बशरियत, इंसानियत पूरी, उन बीमारियों से निजात देने के लिए कुरान शिफा है। कौन सी शिफा? हम कुरान को पढ़ते हैं ताकि बुखार मेरा सही हो जाए, बुखार के लिए डॉक्टर के पास जाएं भाई, ये डॉक्टर क्या करेंगे बेचारे अगर सब काम कुरान ही से करोगे? सर्दी हुई तो कुरान आगे पढ़ते हैं, बुखार आया तो कुरान आगे पढ़ते हैं, सर में दर्द होने लगा तो कुरान आगे पढ़ते हैं। एक जगह गए थे, वहां पर दुआए जोशन कबीर यही थी, दुआए जोशन कबीर के साइड में, यहाँ पता नहीं है कि नहीं, दूसरे शहर की बात है, वहां पे साइड में लिखा होता, पता नहीं लोग ये कौन सी चीजें अगर चाप कर देते, प्रिंट भी कर देते हैं, हर बंद, यानी इतना अजीम बंद, अल्लाह को इतने नामों से पुकारा जा रहा है,
इतना बड़ा काम इंसान कर रहा है लेकिन साइड में एक जुमला रख के इतने अजीम काम को बहुत ही मामूली कर देते हैं। क्या लिखा था? कहा यह बंद इसलिए ताकि कान का दर्द ठीक हो जाए, ये बंद इसलिए ताकि दांत का दर्द ठीक हो जाए, और अजीब अजीब कलमात लिखे हुए थे। इसलिए ये सारी चीजें हैं ना, इसके लिए अल्लाह ने बहुत सारी चीजें और पैदा कर रखी हैं, बहुत सारा इल्म और पैदा कर रखा है। इसके लिए वहां जाना है। इंसान की रूह मरीज है, इस मर्ज की शिफा अगर कुरान में ढूंढें। इंसान का दिल मरीज है, इस मर्ज का इलाज आए रसूलुल्लाह के पास ढूंढें, इस मर्ज का इलाज आए करबला में तलाश करें। यह मर्ज जाकर हुसैन इब्ने अली के जरिए से ताले बांधना और रस्सी बांधना और धागा बांधना ताकि कहीं कोई मर्ज उसका इलाज है, इस मर्ज के इलाज के लिए नहीं आए हैं ये। बहुत सारे लोगों के दिल की आरजू है काश कि इमाम भी कोई बड़े साइंटिस्ट होते, बड़े कोई डॉक्टर होते। कह नहीं पाते लेकिन शायद दिल की आरजू यही है, इमाम भी ऐसे कुछ करते। इमाम ये छोटे कामों के लिए नहीं आए हैं। इमाम का काम ये मामूली काम नहीं है जो एडिशन भी कर सकता है, जो अरस्तु भी और बू अली सीना भी कर सकते हैं। इमाम उन कामों के लिए आए जो दूसरे नहीं करते, जो दूसरे कर ही नहीं सकते। अब अगर कर भी सकते हैं तो उनसे लेके कर सकते हैं। यानी इंसान की रूह का इलाज जो बड़ा है, दर्द है इंसान का। रसूलुल्लाह के पास आए इस इलाज के लिए, कुरान के पास आए इस इलाज के लिए। कहां ले जाके इस्लाम को कहां ले जाके डाल दिया है, किस चीज में ले जाके असीर कर दिया है? धागों के जरिए से राबता करना चाहते हैं इमाम से अपना, ये कौन सा राबता है? आज एक जगह गुफ्तगु हो रही तो जुमला कहा, यहां दोहरा देता हूं, धागों वाला राबता शैतान बहुत जल्दी काट देता है। धागा ही है ना, धागों से अपने आप को अल्लाह से बांध रखा है, धागों से अपने आप को इमाम से बांध रखा है। धागों के ले जाके जरी से मस किया, फिर आकर अपने गले में बांध दिया, हाथ में बांध दिया। राबता इमाम से कैसा है? धागे से राबता। अगर धागे से राबता होगा तो शैतान बहुत आसानी से काटेगा। जब तक जरी के अंदर है राबता है, जैसे ही बाहर निकले आगे शैतान इंतजार कर रहा हो, धागे वाला आ रहा है, चलो धागे के राबते वाला आ रहा है, एक मंजर दिखाओ सब कुछ छूट जाएगा। रोड पे जैसे ही आया एक शैतानी मंजर नजरों के सामने शैतान लेके आता है, वो सब कुछ जो वहां पे मौजूद था सब छूट गया। इमाम भी छूट गया, इमाम से राबता भी टूट गया, क्योंकि धागों का राबता था। धागों के राबतों में, तालों के राबतों में यही होगा। लेकिन हाँ, अगर दिल का राबता हो इमाम से तो कहीं भी कोई खतरा नहीं है। फिर शैतान भी परेशान हो जाता है, कुछ लोगों से शैतान परेशान होता है। अभी हमको शैतान ने परेशान कर रखा है, वाकई परेशान कर रखा है। मस्जिद में आते हैं सब कुछ सही करते हैं, जैसे ही बाहर निकलते हैं आगे परेशान कर डालता है, कदम कदम पे शैतान परेशान करता है। लेकिन कुछ बंदे ऐसे होते हैं जो जिससे शैतान परेशान होता है, क्या करें, कहाँ क्या करें, सारा हरबा फेल होता चला जा रहा है। किनका कौन लोग वो होते हैं जो धागों से राबता अल्लाह से नहीं रखते, जो इमाम से धागों वाला राबता नहीं, जो दिल का राबता रखते, जो इमाम को हमेशा अपने दिल में रखते हैं, दिल में सजा के रखते हैं। अल-क़ल्ब हरमुल्लाह, इंसान का दिल हरम परवरदिगार है, और इस हरम में अल्लाह के सिवा किसी और को नहीं आने दो। कुरान कहता है कि इंसान के सीने में दो दिल नहीं रखा गया, दो ही, एक ही दिल है, तो एक दिल में एक ही रहेगा, और दूसरों के आने दोगे तो फिर रास्ते रास्ते भी टूटते चले। ये सारी मुश्किल कहां पलटती है? सब बंदगी की मुश्किलें हैं। चूंकि बंदगी का मसला हल नहीं हुआ है, लिहाजा ये छोटी छोटी चीजों के पीछे इंसान भाग रहा होता है। राबते भी ऐसे ही होते हैं, खासकर ऐसी चीजों से और मना किया गया कि जो दूसरी कौमों से भी मुशाबे हों। ऐसे काम हम नहीं करें अपने दीन में कि दूसरी कौमों से मुशाबे काम है। इस्लाम के शुरू में लोग दाढ़ियों में, जो यहूदी लोग जो है वो सफेद दाढ़ी रखते थे उस जमाने में, रसूलुल्लाह के जमाने में। रसूलुल्लाह ने देखा कि मुसलमान लोग भी सफेद दाढ़ी रखे हैं, तो कहा कि ला तशाबू बिल यहूद, कुछ इस तरह से जुमला, यहूदियों के मुशाबे नहीं बनो, खिजाब करो दाढ़ी को। यानी इस मसले में भी तुम मुशाबे शबाहत से परहेज करो। बहुत सारी चीजें इसलिए मना है कि ये काम नहीं करो क्योंकि फलां के मुशाबे हो जाओगे, उनके जैसे लगोगे,
उनके जैसे लगने से अपने आप को बचाओ। बचाओ, ये खतरनाक हो जाएगा। फिर इमाम अली सलाम के जमाने में किसी ने आगे पूछा कि अब ये काम कर सकते हैं, कहा आप कोई मसला नहीं, खिताब लगाओ तो भी कोई मसला नहीं, ना लगाओ तब भी कोई मसला नहीं, क्योंकि वो जमाना दूसरा था, आज का जमाना दूसरा है। उस जमाने में थोड़ा जंग के माहौल था, थोड़ा इंसान बूढ़ा भी हो तो जवान लगे। रसूलुल्लाह के ज़माने में जंग ज़्यादा हो रही थी, तो रसूलुल्लाह ने यह कह के उनको डांटा कि यहूदियों जैसी शक्ल नहीं बनाओ, अपनी शक्ल अपनी तब्दील, अपना ज़ाहिर तब्दील करो। तो एक हुनर यह है कि इंसान अपने आप को अपना इस्लामी रंग में जीना चाहे, ना कि दूसरा रंग अख्तियार करना चाहे। हर एक के रंग में रंगता चला जाता है इंसान। यूरोप से कोई रंग आया उसे अपना लिया, यहाँ से कोई रंग निकला उसे अपना लिया, रंग ढूंढता है कोई नया रंग। इंसान भी कैसा ना, मुतलविन मिजाज कहते हैं। मुतलविन उर्दू लफ्ज़ है लेकिन असल में अरबी से, लौन से बना, लौन माने होता है रंग। मुतलविन मिजाज यानी जिसका बार बार अपने मिजाज, बार बार मिजाज तब्दील करना चाहता, बार बार तब्दील करने की आदत से वो हर चीज़ तब्दील करते करते, मसलन घर का डेकोरेशन तब्दील करना ठीक है, मसला नहीं है, यहाँ तक जो है चलेगा, लिबास तब्दील करना चलेगा। है इंसान का मिजाज ऐसा है कि तब्दीली चाहता है, मुतलविन मिजाज है इंसान, वो भी यहाँ तक चलेगा ठीक है, लेकिन वो तब्दील करते करते आकर दीन में भी तब्दीलियाँ करना शुरू कर दे। अभी ये तक ये दीन था, आप कोई नई चीज़ लेके आए। दीन में तब्दीलियाँ नहीं, दीन के उसूलों में तब्दीलियाँ नहीं हैं कि जहाँ से चाहे ला के डाल दे, जहाँ से चाहे ला के निकाल दे। फुर्सत नहीं रहेगी। एक बुजुर्गवार ने जो यहाँ पर 23-24 साल से खिदमत कर रहे हैं, यहाँ के नहीं रहने वाले हैं, उन्होंने बहुत ज़्यादा यानी हिंदुस्तान में बहुत खिदमतें अंजाम दी हैं और कई हज़ार हिंदुस्तान की पुराने ज़माने की किताबों को जिंदगी अता की है। यानी ज़ाय हो रही थी लोगों के घरों में असली नुस्खे जो हाथ के लिखे होते हैं, उन्होंने आकर बचाए। बहुत ही मुताला किया, उन्होंने एक थेसिस लिखा और उसमें खुद ही मैंने पढ़ा, उसमें कहा कि हिंदुस्तान में शियत यानी मकतब शिया, शिया हैं बहुत हैं, लेकिन वो मकतब शिया जो आइमा अलैहिस्सलाम ने पेश किया वो खतरे में है। वो मकतब जो हुसैन इब्न अली ने पेश किया, वो आइडियोलॉजी, मकतब यानी आइडियोलॉजी, वो शियत की आइडियोलॉजी खतरे में है। शिया नाम बाकी रहेगा, तरह तरह के रंगों में, तरह तरह की शक्लों में शिया नाम बाकी रहेगा, लेकिन असल मकतब तशय्यो खतरे में है और बुरी तरीके से खतरे में, वाकई खतरे में है। चूंकि देखने में आता है वो लोग जो बहुत ज्यादा शियत पे फख्र कर रहे होते हैं, उनके अंदर भी वही सारी चीज़ें होती जो मकतब तशय्यो से बहुत दूर की चीज़ें, यानी वाकई खतरे में है। इन खतरात से बचाना है, मायूस भी होने की ज़रूरत नहीं, लेकिन ये खतरात हैं। खूब, ये दूसरा मसला था कि ईमान का यानी बंदगी का पहला रुकन रसूलुल्लाह की मारफत, बंदगी का दूसरा रुकन रसूलुल्लाह की मारफत, बंदगी का तीसरा रुकन अहले बैत अलैहिस्सलाम की मोहब्बत। कि ये खुद एक बहुत ही अहम मसला है, अब हम यहाँ पे नहीं छेड़ पाएंगे क्योंकि वक्त हमारा गुजर चुका है, कल इंशाल्लाह। कि अहले बैत अलैहिस्सलाम की मोहब्बत दीन यानी बंदगी से मोहब्बत अहले बैत का राबिता क्या है, इंसान की बंदगी और अहले बैत की मोहब्बत का राबिता, कि ये नुक्ता इंशाल्लाह कल आपकी खिदमत में पेश कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि तहरीन। हाजिरान महफिल सलामुअलैकुम। अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज दो सवाल आए हैं अभी तक, जिसमें पहला सवाल ये है कि आपने रुकन दीन से कहा कि एक रुकन दीन है अहले बैत से मोहब्बत, तो किसी ने पूछा है कि रुकन क्या है और बाकी रुकन दीन क्या है। अहसंत, यहाँ पर जो भी बयान किया, रुकन माने यानी वो पिलर, वो बुनियाद जिसके ऊपर पूरी बिल्डिंग जो है दीन की खड़ी होती है। अच्छा किया पूछ लिया, वानी बाद लग मुमकिन है कभी निकल जाते हों, वही बुनियादें, वो पिलर्स जिसको पूरी बिल्डिंग दीन की खड़ी हो, बाकी सारे काम इंसान कर रहा हो लेकिन अगर रुकन दीन मजबूत नहीं है तो वो एक हल्के से झोंके में वो सारी बिल्डिंग जो गिर जाने वाली है। रुकन दीन जो यहाँ पर रसूलुल्लाह ने बयान किया वो तीन यहाँ पर है, तीन बंदगी, बंदगी के तीन रुकन, असल दीन बंदगी है और बंदगी के तीन रुकन है, एक खुद अल्लाह की मारिफत तौहीद, और दूसरा रसूलुल्लाह पर ईमान, तीसरा अहले बैत अलैहिस्सलाम की मोहब्बत, जिसके बारे में कल गुफ्तगू की जाएगी इंशाल्लाह। दूसरा सवाल यह है कि
आज के टाइम में हम जो यंगस्टर्स हैं उनके दिलों में इस्लाम की तरफ किस तरह इंटरेस्ट और किस तरह प्यार को जगाए, वो जो हिसाब से लोग बिजी रहते हैं अपनी लाइफ के अंदर, उस हिसाब से इस्लाम से किस तरह उनको कनेक्ट किया जाए, जो यंगस्टर्स हैं खासकर। हसन, तुम बहुत अच्छा सवाल है ये। देखें, इस्लाम सवाल अच्छा है, मैं कोशिश करूँ कि जल्दी ये मुख्तसर में अर्ज़ करूँ, बहुत बड़ा सवाल है। यानी यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे अच्छे सवाल किए जा रहे हैं। इस्लाम का दो चेहरा है। एक चेहरा वो है जो एक रवायती चेहरा, ट्रेडिशनल चेहरा, कि जिसमें इंसान को बहुत सारे अमल अंजाम देने होते हैं, लेकिन वही रूह उसमें नहीं होती। इस्लाम की रूह है इस्लाम से दूर रहते हुए इंसान अंजाम देते, मसलन एक आदत हो जाती है, यानी दीदारी एक आदत बन जाती है जब इंसान की, दीदारी कर रहा होता है लेकिन आदत के तौर पे दीदारी कर रहा होता है, ये चीज़ इंसान की ज़िंदगी पे कोई असर नहीं डालती। मुमकिन आखिरत पे थोड़ा बहुत असर डाल दे, थोड़ा सा, वो भी ज़्यादा नहीं, वहाँ पे असर पड़ेगा। आखिरत में इंसान ये तवक्को नहीं रखे कि यहाँ पर जो हम जिस ये बेरूह की जो दीदारी कर रहे हैं उसका बहुत ही बड़ा वहाँ पर असर पड़ेगा। लेकिन हाँ, अल्लाह चूँकि करीम है और बहुत ही मेहरबान है और बहुत ही रहीम है, तो वहाँ शायद थोड़ा सा असर पड़े, शायद हो, कह रहा हूँ, क्योंकि वाकयात नज़रों के सामने, अभी फुर्सत नहीं कि वाकयात आपके सामने पेश किए जाएँ। लेकिन वाकई इस ज़िंदगी में उसका कोई भी असर नहीं होता, और इस्लाम आया ताकि इस ज़िंदगी को, इस ज़िंदगी पर तासीर डाले, इस दुनिया की ज़िंदगी को मुतासिर करे, दुनिया की ज़िंदगी को तब्दील करने के नतीजे में आखरत की ज़िंदगी तब्दील हो। ये नहीं कि सारी निगाह आखिरत की तरफ इस तरह से हो कि दुनिया में जिस तरह भी ज़िंदगी ज़िल्लत के साथ, परेशानी के साथ, इंसान ज़िल्लत की ज़िंदगी गुजारने पर राज़ी हो जाता है आखिरत के लिए। ये नहीं इस्लाम है। वैसे इस्लाम का पहला हुक्म है कि तुम अपनी इज्जत को बचाओ किसी तरह। अर्ज़ किया इसके पहले यहाँ पर इज़्ज़त के बारे में गुफ्तगू हो चुकी थोड़ा सा, अलबत्त बहुत ही अजीम गुफ्तगू, बहुत ही अहम मसला है इज़्ज़त। इस्लाम में इज़्ज़त, इस्लाम की सबसे पहली तरबियत इंसान को इज़्ज़त दे, इंसान को इंसान की इज्जत बचाना सिखाए। लिहाजा इस्लाम जो है, इस्लाम का वो चेहरा, उसमें सब कुछ चलता है। इस्लाम का एक ऐसा चेहरा है कि जिसमें हर तरह के दीन उसमें मिल जाए, कोई मुश्किल नहीं होती। बकौल इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह के कि अमेरिकाई दीन, इमाम की ये इस्तलाह थी, दो इस्तलाह थी, एक फरमाए खालिस मुहम्मदी दीन, इस्लाम नाब मुहम्मदी, ये अरबी में इस्तलाह है, इस्लाम नाब मुहम्मदी, मुहम्मदी नाब यानी खालिस, कहते हैं शराब नाब, खालिस शराब, वैसे होता है इस्लाम नाब, खालिस इस्लाम, खालिस इस्लाम जो रसूलुल्लाह के इस्लाम है, जो इमाम हुसैन के इस्लाम है, जो रसूलुल्लाह इमाम अली के इस्लाम है, वो खालिस इस्लाम है। वो किसी भी दीन के साथ वो सिर्फ एक तन्हा है, उसमें कोई चीज़ ना दाखिल की जा सकती है ना उसमें कोई चीज़ निकाली जा सकती है, हर एक के साथ वो नहीं चल पाता। लेकिन दूसरी इस्तलाह इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह की इस्लाम अमेरिकाई, इस्लाम अमेरिकाई में हर चीज़ शामिल कर दें, जैसे आपके सामने पेश किया गया ना, जब अभी खालिस इस्लाम आया तो बहुत सारी वो इस्लाम की जो छिपे हुए थे उनको सब पैसा दे दे कर उनको उभारा जा रहा है, किसी हर तरह तरह की शक्लों से, तरह तरह के नाम से, मुकद्दस नामों से, इस्लाम के नाम पर, इमाम अली अलैहिस्सलाम के नाम पर, दीन के नाम पर, आइम्मा के नाम पर, इमाम ज़मान के, हर तरह के नाम पर एक इस्लाम, नया इस्लाम पेश करना। और सारे इस्लाम का काम क्या है कि असली इस्लाम के मुकाबले में खड़ा हो जाना, एक असली इस्लाम जो ज़िंदा किया गया, जिसके लिए लाखों जवानों ने, पाकीज़ा जवानों ने अपने खून दिया, अपनी कुर्बानी दी, और वह इस्लाम ज़िंदा हुआ। अभी इस्लाम की सारी वो अमरीकाई शक्लें उसको ज़िंदा कर करके सामने लाया जाता है ताकि किसी जवान को धोखा दे दिया है, जवान धोखा खा भी जाता है, चूँकि नाम इस्लाम होता है, हमेशा धोखा तकद्दस के नाम पर जाता है। धोखा ऐसे नहीं कह कि यह शैतान का काम है, शैतानी चीज़ों पर धोखा नहीं दिया जाता, मुकद्दस बना के। जब भी किसी चीज़ पर धोखा देना, पहले उसको मुकद्दस बनाया जाता है, फिर धोखा दिया जाता है, क्योंकि मुकद्दस बनाए बगैर अगर बुत के ज़रिए भी धोखा देना, तो पहले बुत को मुकद्दस बनाया जाएगा, फिर बुत की तरफ बुलाया जाएगा। सामरी ने भी जब बुलाया अपने बछड़े की तरफ, तो पहले मुकद्दस बनाया, कहा ये मेरा भी खुदा है, ये मूसा का भी खुदा है, ये हारून का भी खुदा है, मुकद्दस हो गया, फिर सब ने बुलाना शुरू कर दिया। तो ये वो इस्लाम है जो हर एक के साथ चल जाता है, इस इस्लाम को कोई मुश्किल नहीं। ये इस्लाम वो है, मस्जिद में है तो मुसलमान है, बाहर जाए तो कोई मसला नहीं है।
इस इस्लाम का सियासत से कोई रابطہ नहीं है, इस इस्लाम का जिंदगी से कोई रابطہ नहीं है, इस इस्लाम का सिस्टम से कोई, जिंदगी के सिस्टम से कोई रابطہ नहीं है, इस इस्लाम में कोई अट्रैक्शन भी नहीं है। वो जो आप कह रहे हैं सवाल ना, कैसे बुलाया जाए लोगों को, कैसे जज्ब किया जाए, ये इस्लाम असलन अट्रैक्टिव नहीं है। लेकिन हाँ, एक इस्लाम वो है उसमें जो वही आइडियोलॉजी, इस्लामिक आइडियोलॉजी, रसूलुल्लाह की जो आइडियोलॉजी है, जो हुसैन इब्ने अली की आइडियोलॉजी, उसमें वो अगर वो दीन कायम हो जाता है, अगर वो दीन पहुंचा दिया जाता है, अगर वो रूह रूह दीन पैदा कर दी जाती है, तो फिर ये बहुत ही जाजिब भी है, इसमें कोई ख़तरा भी नहीं है। किसी भी माहौल में इंसान हो फिर अपने दीन की हवा, क्यों? इसलिए कि आइडियोलॉजी दीन की लेके चल रहा है, रस्म दीन की लेके नहीं चल रहा है, सिर्फ रस्मों में नहीं उलझा हुआ है, रस्म। इसके पहले अर्ज किया है कि रस्म, रस्म के माने हैं शक्ल, दीन की कोई ना कोई शक्ल होगी, लेकिन कुछ रस्में ऐसी हैं जिसमें रूह दीन मौजूद है, कुछ रस्में ऐसी जिसमें दीन की रूह कोई मौजूद नहीं है, वो रस्में बातिल हैं जिसमें रूह दीन मौजूद नहीं हो। हाँ, वो रस्में जिसमें रूह दीन मौजूद हो वो रस्में मोहतरम है। जो पहला काम इंसान को करना है, इस्लामी आइडियोलॉजी लेना। इस्लामी आइडियोलॉजी कहाँ से जाके ले? इस्लामी आइडियोलॉजी के लिए वही करबला जाना पड़ेगा, अहले बैत के दरवाजे पे जाना पड़ेगा, कुरान तक जाना पड़ेगा, वो अबूसर वाली रूह पैदा करनी पड़ेगी। दूसरे लोग हुकूमतों के साथ आकर मिल गए, उनके लिए कोई मुश्किल थी, नमाज भी पढ़ रहे थे, जाकर दरबार से पैसा भी लेते थे, है ना? ऐसे दीन में कोई मुश्किल नहीं है, नमाज भी है, हज भी है, और बसरा में, कूफे में, मिस्र में, मतलब अब्दुर्रहमान इब्ने औफ, जुबैर, इन लोगों के बड़े बड़े बंगले, बहुत बड़े बड़े कस्र थे अलग अलग शहरों में, मुसलमान भी थे, नमाजें भी पढ़ रहे थे, और ये सब कुछ था। जब अब्दुल्लाह इब्ने औफ मरा तो उसको कुल्हाड़ी से काट काट के सोना तकसीम किया गया, हजारों घोड़े उसके पास थे। ये दीन सबके साथ चलता है, लेकिन जो अबूजर का दीन है, अबूजर के दीन ये है कि खलीफे सुबुम की तरफ से एक थैली भेजी गई। मैं ये वाकया सुन लें, खूबसूरत वाकया, पहले शायद सुना चुका हूँ लेकिन बहुत खूबसूरत, इसलिए सुना दे रहा हूँ। ये दीन रूह पैदा करता है। खलीफे सुबुम की तरफ से थैली भेजी गई और बहुत ही एक चर्ब जबान गुलाम को भेजा कि जाकर सिर्फ तुम्हें क्या करना है, कुछ भी कहना नहीं, खाली ये थैली दे के चले आओ। क्या करना है? ये सोने की थैली ले जाके अबूजर को सिर्फ दे के चले आओ, कुछ जवाब में मांगना नहीं, क्योंकि मालूम था अबूजर हैं, अगर कुछ मांगेंगे तो फौरन मुश्किल हो जाए। लेकिन उसने अबूजर को भी, उन्होंने अभी सही तरह से नहीं समझा था, कहा तुम्हारा सारा हुनर यह है कि थैली ले जाके किसी तरह अबूजर के पास छोड़ के दे के वो कबूल कर लें, तुमसे एक्सेप्ट कर लें। खूब पैसा लेने में तो किसी को कोई हरज नहीं होता है, किसको मुश्किल होती पैसा लेने में? पैसा मांगने का इंसान कहाँ से कहाँ तक चला जाता है, पैसा लेने के लिए कितना लंबा सफ़र तय कर लेता है। अबूजर के पास खुद ही ले के आया थैली, लेके पहुंचा, कहा कि उन्होंने कहा था खलीफा सुबह ने, अगर तुमने ये काम कर लिया अपने गुलाम से तो हम तुमको आज़ाद कर देंगे, अगर ये काम सिर्फ करके चले आए। गए लेके, कहा ये तो कोई बात नहीं, पैसा देने में क्या मुश्किल है, पैसा देना भी किसी के लिए मुश्किल है, क्योंकि बुजुर्ग को नहीं पहचानता था। लेके क्या पैसा, सारे कहा कि यह पैसा किस भेजा गया है, कहा किसने भेजा, कहा खलीफा की तरफ से आया, कहा मेरे पास सिर्फ आया है, तमाम मुसलमानों के पास गया है बुजुर्ग, यानी ये क्यों आज इतने साल गुजर जाने के बाद अबूजर का जिक्र हो रहा है? इसलिए कि अबूजर की क्वालिटी ये थी, क्या कि ये थैली सिर्फ मेरे पास आई है, ये तमाम मुसलमानों के पास गई, अगर तमाम मुसलमानों के पास गई तो फिर मेरा भी हक है, फिर मैं भी ले लेता हूँ, मुश्किल नहीं है। क्या कि नहीं, तमाम मुसलमानों के पास नहीं, आप खास आदमी हैं। होशियार था, चर्ब जबान था, चर्ब जबान समझ ना, जिसकी जबान बहुत तेज चलती हो, चर्ब जबान यानी जबान में चर्बी, चर्बी यानी जो चिकनाई जिसमें होती है ना, जबान तेज चलने वाली, ये सब खास इस्तलाहात हैं, अभी दूर होते जा रहे हैं ना, उर्दू जबान से भी दूर होते जा रहे हैं। तो कहा फिर मेरा हक नहीं है, अगर तमाम मुसलमानों को नहीं दी गई तो मेरा हक नहीं है, मैं नहीं ले सकता। उसने बहुत सारे हीले अपनाए, बहुत सारी बातें की, बहुत सारा समझाना चाहा, जनाब अबूजर को थैली देने के लिए बहुत समझाया, लेकिन जनाब अबूजर जो लेने को तैयार नहीं है अबूजर। आखिर में उसने बहुत ही नफ्सियाती साइकोलॉजिकल हरबा अपनाया, होशियार था, साइकोलॉजिकल हरबा अपनाया, कहा कि आप क्या नहीं चाहते कि मैं गुलाम आज़ाद हो जाऊं? आप रसूलुल्लाह के खास सहाबी हैं, क्या आपको पसंद नहीं, रसूलुल्लाह तो बहुत गुलामों को आज़ाद करते थे, क्या आपको ये पसंद नहीं कि मैं गुलाम मजबूर बेकस बेसहारा, मेरी आज़ादी आप नहीं चाहते?
तो जनाब अबू ज़र ने कहा हाँ चाहते तो हैं, तुम्हारी आज़ादी हमें चाहिए है, लेकिन इस तरह नहीं कि मैं खुद गुलाम बन जाऊँ और तुम्हें आज़ाद करूँ। अपनी गुलामी के बदले में आज़ादी नहीं चाहिए। यह दीन एक आइडियोलॉजी वाला दीन है जो हर एक के साथ नहीं चलता, हर रंग में नहीं रंग जाता, उसका एक रंग है सिर्फ और वो इलाही रंग है। सिबगत अल्लाह वमन अहसन मिन अल्लाह सिबगतन, सूरह बकरा। अल्लाह का रंग, इलाही रंग, जिंदगी का इलाही रंग, और इलाही रंग से बेहतर कोई रंग नहीं है। क्योंकि अगर इलाही रंग नहीं है तो बहुत सारे रंग इंसान के ऊपर चढ़ते चले जाते हैं। रंग यानी जिंदगी का अंदाज, इंसान अंदाज बदलता है, कभी इस गिरोह में जाता है, कभी इस गिरोह में जाता है, कभी इस गिरोह में, हर रंग में जाके तब्दील होता है। लेकिन अगर इलाही रंग हो जाता है, इलाही रंग इतना पक्का रंग है कि ना उस पर कोई रंग चढ़ता है ना वो रंग उतरता है। कमजोर रंग होते हैं तो उतर भी जाते हैं, जो चाहता है एक फूंक आके मारता है और रंग उतर जाता है। एक मरतबा अगर थोड़ा सा धुलता है रंग उतर जाता है। धुलने वाले बहुत ही होशियार होते हैं ना, हर एक कभी पानी से धुलते हैं, कभी पेट्रोल से धुलते हैं, नई नई चीज़ें लेके आते हैं ताकि इंसान की रूह को नए नए रंग से धुलते हैं, कच्चे रंग धुल जाते हैं, लिहाजा इंसान तब्दील होता है। कभी इस गिरोह में, कभी इस गिरोह में, कभी इसके पीछे भागा, कभी उसके पीछे भागा, कभी उस इमाम के नाम धोखा खाया, कभी इस इमाम के नाम धोखा खाया, कभी इस दीन के नाम धोखा खाया, कभी उस इस्लाम के नाम धोखा खाया। लेकिन अगर रंग इलाही और पक्का रंग है तो ये नहीं उतरने वाला है। ये अबू ज़र का रंग है। अबू ज़र के रंग को कोई नहीं उतार पाया, सलमान के रंग को कोई भी नहीं उतार पाया, कर्बला वालों का रंग नहीं उतरा। सब ने चाहा ये रंग उतर जाए कर्बला वालों का। कितने लश्कर लाए, कितनी धमकियां, कितना डर, कितना खौफ का माहौल पैदा किया ताकि कर्बला वालों का रंग उतर जाए। लेकिन कर्बला वालों का इलाही रंग उतरना तो छोड़ें, जर्रा बराबर उसमें फर्क नहीं आया। बस ये दिन चाहिए। ये दिन बहुत ही खूबसूरत है। ये दिन हिजबुल्लाह का दिन है। अभी हिंदुस्तान में हिजबुल्लाह का नाम लेते हुए डरते हैं। नहीं, डरने की जरूरत नहीं। हिजबुल्लाह आइडियोलॉजी है। हिजबुल्लाह कोई सियासी मसला नहीं है हमारा। हिजबुल्लाह एक आइडियोलॉजी है, और हिजबुल्लाह के जवानों का जो दीन है वो अबू ज़री दीन है, वो हुसैनी रंग है उसका। उनको भी कोई खतरा नहीं। बैरूत, बदतरीन माहौल बैरूत का आपको शायद नहीं मालूम हो, चूंकि यूरोप से जाके मिल जाता है ना, बीच में थोड़ा दरिया का फासला, फिर उधर यूरोप है और क्रिश्चियन भी बहुत ज्यादा बैरूत में है। उस बैरूत में बदतरीन हालत, जिसके सामने आपके बंबई शर्मा जाए, वहां पर हिजबुल्लाही अगर जवान को देखें, हिजबुल्लाही एक जवान खातून को देखें, हिजबुल्लाही मर्द को देखें, हिजबुल्लाही औरत को देखें, उनका रंग ही अलग है, उनका अंदाज ही अलग है। क्यों अलग है? इसलिए कि उनका रंग रंगे इलाही है, उनका रंग हुसैनी है, उनका रंग अबू ज़री है, उनका रंग सलमानी। ये बहुत ही खूबसूरत भी है, फिर कोई ख़तरा भी नहीं है, बहुत ही जज्जाब भी है, दूसरे भी इससे परेशान रहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह है। और भी है? अगर आप इजाज़त दे दो, अगर ये रोक मोमिनीन की इजाज़त, चूँकि टाइम ख़त्म हो रहा है, चले क्या है, छोटा अगर हो तो मसला नहीं, छोटा सा। एक ही सवाल है आगा, जैसे अभी जैसे आपने कहा हिजबुल्लाह के बारे में, तो यहाँ पर जो जो मीडिया के हिसाब से जो लोग पढ़ते हैं, हिजबुल्लाह को रिलेट किया जाता है एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से या एक शिया मिलिटेंट से, बट उनकी हकीकत के बारे में अगर आप कुछ थोड़ा वजाहत कर सके कि क्या है हकीकत। ये सवाल आप कल करिएगा तो बेहतर है, चूँकि काफ़ी वक्त है, और ये चूँकि दो जुमले में ये हकदा नहीं होगा, और ये इनका खुद सवाल है मुझे लगता है। अपना सवाल है, ज़्यादा आपको याद भी रहेगा इंशाल्लाह। कल इसके बारे में बात करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह।